हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण एनर्जी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं एनर्जी फ्लो थ्रू ऑन इकोसिस्टम। द एयर एनर्जी फ्लो थ्रू ऑन इकोसिस्टम, द एनर्जी एंटर इनटू द इकोसिस्टम इन द फॉर्म ऑफ सोलर रेडिएशन एंड कन्वर्टेड इनटू अ फूड इज अ प्लांट बायोमास बाय देयर प्रोड्यूसर। द फूड स्टोर बाय द प्लांट्स and there are biomass is a method is a chemical form of energy from the producer. This is the chemically form of energy passes through the various tropical level in a food chain, and this process is a transfer of energy through the various tropical level of the food chain is known as the flow of energy. There is a most important here, the flow of energy. All the function of the ecosystem depend on the flow of energy through it. There is a figure, is a box represent the tropical level and the pipes depth of the energy flow in a out of the east tropical level. The quantity of energy flowing through the successives is a tropical level decreasing indicated by the reduced size of the box and thickness of the pipe in the figure. This is the because all the energy entering at the east tropical level is not used to production of the biomass due to flowing two reasons. The first is there a part of energy not be utilized as a and the loss the heat. And second is important here, a part of it is used of the organism and the loss the heat for their oven metabolism through their process of dispersion. If the herbivores consume 1000 calories of the plant energy in form of food, the only 100 calories is converted into the herbivorous tissue and the 10% calorie is the first level carnivorous and only 1 calorie into the second level of carnivores. And this is known as the 10% of flow or the ecological rule of thumb. Thereby only 10% of energy is transferred to the next higher tropical level. Show in this picture. Here the energy flow is the ecosystem, is a box indicate the standing crop biomass and pipe indicate the energy of flowing. There is a sunlight, is autotroph, herbivorous, primary carnivorous, secondary carnivorous and decomposer. There is a show in this is the 10,000 calorie here of first is autotroph, but is a herbivorous is only 1,000 calorie is a sap. There is a primary is a carnivorous is a 100 calorie, but at least last is a 10% is a calorie is a acceptable. There is a most important for the 10% rule, a thumbs rule here. There is a transfer for the energy or only for a 10% of other animals. Here the entry process of energy flow can be summarized in the flowing four steps is here most important. And the flow of energy in the ecosystem away to the liner are one way. And every step is a food chain is energy received by the organism is also used to the urban metabolism and maintenance. The leftover the pass to next higher tropical level. Thus the energy flow increases and there are decreasing with the success of tropical level. That is the most important here. Thus energy flow decreasing with the successive tropical level. There, if the flow is the ecological thumbs rules of 10%, that is called to the ecological thumbs rule of 10%. The number of steps is a limit of 4 or 5 in a food chain for transfer of energy. That is the most important topic here. दोस्तों, यहाँ पर अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है पारितंत्र में ऊर्जा प्रवाह। देखिए, ये कई मानने में कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है कि पारितंत्र में ऊर्जा प्रवाह कैसे होता है। कहते हैं ऊर्जा पारितंत्र में सौर विकिरण के रूप में प्रवेश करती है। ये तो आपने समझ लिया होगा कि रेडिएशन के रूप में जो है ये प्रवेश करती है पारितंत्र में, और उत्पादकों द्वारा खाद्य पादप जैव भार में परिवर्तन करता है, और पादप द्वारा जो संग्रहित खाद्य एवं जैव भार ऊर्जा का रासायनिक रूपांतरण भी होती है। कहते हैं उत्पादों की यह रासायनिक ऊर्जा खाद्य श्रृंखला के विभिन्न पोषण स्तर में पहुंचाई जाती है। कहते हैं विभिन्न पोषण स्तरों पर खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का स्थानांतरण ऊर्जा का प्रभाव कहलाता है। यानी इसी को ही हम क्या कहते हैं, एनर्जी फ्लो कहते हैं, कि एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर ऊर्जा जो ट्रांसफर होती है उसी को हम एनर्जी फ्लो कहते हैं। यानी सिंपल शब्दों में यही है कि विभिन्न पोषण स्तरों पर खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का स्थानांतरण ऊर्जा का प्रभाव कहलाता है। कहते हैं पारितंत्र के समस्त कार्य इसमें से ही गुजरती हुई ऊर्जा के प्रभाव पर निर्भर करता है। कहते हैं एक बॉक्स भी हम देखेंगे जिसमें बॉक्स में पोषण स्तर पे नलिया प्रत्येक पोषण स्तर के अंदर या बाहर ऊर्जा प्रभाव को दर्शाया गया है। क्रमवंती पोषण स्तर में ऊर्जा प्रभाव की मात्रा में हर्ष होता है, जैसे कि
घटते आकार के बक्सों एक कम मोटाई की जो है नलियों द्वारा दर्शाई गई है। ऐसा किसी भी स्तर पर प्रवेश कर रही ऊर्जा का पुनर्रूपण जैव भार में रूपांतरण न हो पाने के कारण ऐसा होता है, जिसके कुछ चरण है। तो पहला चरण तो यही होता है कि ये ऊर्जा का एक भाग नष्ट जो है उपभोग में ला लिया जाता है, ठीक है। और दूसरा स्टेप यही होता है कि ऊर्जा का एक भाग जीवों के संवर्षण की क्रिया द्वारा जो अपवेश प्रक्रिया द्वारा होता है। यदि शाकाहारी अगर मान लीजिए कि 10,000 ठीक है यानी 1,000 कैलोरी लेता है, तो पादप द्वारा जो उपभोग खाद्य के रूप में करता है सिर्फ 100 ही कैलोरी की शाकाहारी परिवर्तन करेगा। अगर आगे हो जाएगा तो सिर्फ 10% कैलोरी ही मांसाहारी एवं केवल 1% जो स्तर के मांसाहारी को प्राप्त होगा। यानी 10% का नियम ये कहलाता है, या इसको हम अंगूठे का परिस्थितिक नियम भी कहते हैं। यहाँ पर केवल 10% ऊर्जा का ही प्रभाव अगले स्तर पर पोषण पर पहुँचता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहता है। अगर आप ये फ्लो चार्ट में देखना चाहोगे तो ये बात आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि सिर्फ 10% ही अगले जो है जो उपभोक्ता है उस पर जाता है। कोई भी अगर कंज्यूमर हो तो उसमें सिर्फ 10% ही जाती है। जैसा कि आप चित्र में भी देख सकते हो कि यहाँ सूर्य के प्रकाश दिखाया गया है और इसमें स्वयंपोषी, शाकाहारी, प्राथमिक मांसाहारी, द्वितीयक मांसाहारी और घटक, देखिए इसके जो बॉक्स हैं धीरे धीरे कम होता चला जा गया है। तो इसका कारण क्या है? देखिए पहले जो स्वयंपोषी पौधे होते हैं उसमें 10,000 कैलोरी उनमें प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है, लेकिन वही तो कोई शाकाहारी उनको खाता है तो उनमें सिर्फ 1,000 कैलोरी ही ट्रांसफ़र होती है। लेकिन अगर शाकाहारी को अगर मांसाहारी खाने वाले होते हैं तो सिर्फ 100 ही कैलोरी उनमें रूपांतरित होगी, लेकिन अगर उनको भी खाने वाला है तो सिर्फ 10% ही जो है जाएगा। तो लास्ट में जो है अब घटक जिसको 1% ही ऊर्जा प्राप्त होता है। तो ये बहुत काफ़ी इम्पोर्टेंट है, काफ़ी जो एग्ज़ाम के लिए भी ज़रूरी है। इतना याद रखना कि प्रत्येक स्तर पे जो है 10% ही ऊर्जा स्थानांतरित होता है। कहते हैं अगर ऊर्जा प्रवाह की समझ प्रक्रिया को अगर हम संक्षिप्त में देखें तो चार इंपॉर्टेंट बातों के साथ आप इसको याद भी रख सकते हो माइंड में। अगर वो डायग्राम नहीं समझ में आया फिर भी ये चार बातों को आप अपने माइंड में रख सकते हो। पहली बात तो ये है कि एक परितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह सदैव रैखिक यानी एक दिशा में होती है, यानी एक ही दिशा में चलता है, ठीक है। अगर उसको वो खा रहा है तो उसको वो खा रहा है सिर्फ 10% ही चलती है। कहते हैं खाद्य श्रृंखला के प्रत्येक प्रत्येक लेवल में जीवों द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा उनके स्वयं के अपचाय यानी अनुरक्षण देखभाल में भी प्रयुक्त होती है, यानी आपके बॉडी मेंटेनेंस में भी जो है कुछ परसेंटेज लॉस्ट होती है। और ऊर्जा का जो शेष बच जाता है पोषण स्तर के अगले स्तर पर स्थानांतरित हो जाती है। अंत उपभोक्ता पोषण स्तर में ऊर्जा के प्रभाव में हर्ष धीरे धीरे होता रहता है, यानी कमियां होती रहती है। अगर ये परिस्थितंत्र के 10% के अंगूठे के परिस्थितिक नियम का अनुसरण करती है, यानी ये 10% जो रूल है आगे ये ट्रांसफ़र होती रहती है। ऊर्जा स्थानांतरण खाद्य श्रृंखला के 4 या 5 लेवल तक ही सीमित रहती है, क्योंकि उससे आगे चलेगा तो आपको पता है कि वहाँ ऊर्जा प्राप्त होगा ही नहीं, इसलिए 4 से 5 लेवल तक चलती है। आपने पर डायग्राम में देखा जहाँ 4 लेवल दिखाया गया, लेकिन लास्ट में जो था कंज्यूमर, लास्ट में आपने देखा होगा जो कि अपघटक था उसमें जो है 1% ही ऊर्जा स्थानांतरित होगा, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ रखती है। इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टॉपिक आज खत्म हो रहा है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हो, पहली बार मेरे चैनल पर आए हो, सब्सक्राइब करना आपका फर्ज बन जाता है। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जो भी मैं आप क्लास के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है समय समय पर आपको प्राप्त होता रहेगा। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, अगर आप दोबारा से त्रिपाल सेंटर पर आने की कोशिश कीजिएगा तो वहाँ पर आप त्रिपाल लिखिएगा तो जो है वो त्रिपस कर देगा, ठीक है। जो आप गूगल पर सर्च करोगे त्रिपस कर देगा, जिससे वजह से आप जो है मेरे वीडियो का जो है फायदा नहीं उठा पाओगे। तो सोचिए मत, विचार मत कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सोचते होइएगा कि मैं जो एग्जाम खत्म हो जाने की मेरा क्या जरूरत है त्रिपाल श्री सेंटर से, ठीक है, तो इसलिए सब्सक्राइब नहीं करने का सोचिएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, त्रिपाल श्री सेंटर जो है बहुत हेल्पफुल है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपके 8th class, 9th, 10th, 11th, 12th जो आर्ट्स के सब्जेक्ट को कवर करता ही है, प्लस जो है ये NICU बोर्ड के जो है 10th+2 को भी कवर करता है। साथ में BA जो है फर्स्ट ईयर से लेकर 6th semester तक बच्चों के लिए ये अग्रसर रहेगा आर्ट्स सब्जेक्ट में। तो सोचिए नहीं, विचार नहीं कीजिए, काफ़ी जो है त्रिपाल श्री सेंटर का फायदा ही फायदा है, ठीक है। अगर आप मुझे प्रोत्साहित करोगे तो आपके लिए मैं तरह तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फायदा पहुंचाएगा। एग्जाम के तौर पर मैं आपको जो है पर भी आपको सोल्यूशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा मनोबल घटेगा, तो हो सकता है कि आपको फिर दोबारा मैं ना वीडियो बनाऊं और आपको फायदा
ना पहुंचाऊं। तो अभी भी नहीं सोचिए, मेरा जितना आप फैलाइएगा, जितने दूसरे बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा, उतना जो है मैं आपके लिए कार्य करने में अग्रसर रहूंगा। ठीक है दोस्तों, इसे सोचिए मत, विचार मत कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने व्हाट्सएप स्टेटस में लगाइए और दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, अपना ध्यान रखना, बाय।